जय हिंद दोस्तों। आज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये देखिए। अब आप बोलेंगे कि इसमें इंटरेस्टिंग क्या है। ये तो सिंपल एक राउंड है, वो भी AK-47 का। लेकिन अगर आप इस राउंड को पीछे पलट के देखते हैं तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखेगा 81, यानी कि इस राउंड को 1981 में मैन्युफैक्चर किया गया है, आज से लगभग 40 साल पहले। तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना पुराना राउंड है। तो ये मेरे लिए अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है। वहीं अगर आप एक नया राउंड देखेंगे तो वो कुछ ऐसा दिखता है। अगर आप इसको देखेंगे तो ये 2021 में मैन्युफैक्चर हुआ है। और जैसे कि अभी 2024 चल रहा है तो आप सोच सकते हैं कि लगभग 43 साल पुराना ये राउंड, इसको देख के मुझे कितनी खुशी हुई मैं बता नहीं सकता। इसीलिए आपसे मैं अपनी ये खुशी शेयर कर रहा हूँ।